ये निशान टेढ़ा गाड़ी है, इसका प्रॉब्लम विस्तार होता है, उसका जो आरपीएम है ऊपर नीचे होता है। जैसे तो इसका जो कॉइल है ना, इसका करंट जो है वो लीक हो रहा है। इसका कॉइल पूरा काम करता है और प्लग ने इसमें चेंज कराया है, इसका कॉइल पूरा भी काम कर रहा है, इंजेक्टर भी साफ किया है, फिर भी इसका जो प्रॉब्लम है ना वो सेम है। इसका आरपीएम ऊपर नीचे होता है और गाड़ी जो रास्ते में चलती है ना तो मिसफायर ज़्यादा होता है, मतलब झटके ज़्यादा लेती है, चलते चलते में ना वो झटका ले लेती है, ठीक है। तो इसका रबर चेंज था तो मैंने इसका रबर पूरा चेंज कर दिया हूँ। जैसे इसका नया रबर मैंने किया, पुराना इधर है, इसको गाड़ी में फिट करके फिर आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं मैंने चेक कर लिया हूँ, यहाँ पे इसका आरपीएम पूरा सेट है और गाड़ी इसका पूरा बराबर है। निशान में